WM शारदा TVS मेरठ। पहले हमारे यहाँ ब्रेक की जो कंप्लेंट थी वो 10% हुआ करती थी लगभग पूरे CSI में। अब हमको बताया गया कि जो रेगमाल है उस पर वो 150 नंबर की यूज़ करनी है। पहले हम 80 नंबर की यूज़ करते थे। जब से हमने 150 नंबर की रेगमाल यूज़ करना शुरू किया है, हमारी गाड़ियों में जो कंप्लेंट है लगभग नामात्र को 1% से भी कम रह गई है। उसका रीज़न ये है कि जो मोटी वाली रेगमाल हम यूज़ करते थे 80%, वो रेगमाल ऐसा होती थी कि ब्रेक शू पे जब हम रब करते थे तो उससे एक मोटी लेयर ब्रेक शू की उधर जाती थी, और जब हम ड्रम में दोबारा से रिफिट करते थे तो उस पर जब ड्रम रब करता था तो उससे एक मोटी थिन लेयर बन जाती थी, थिक लेयर बन जाती थी, एक तरीके से हार्डनेस की। बहुत हार्ड हो जाते थे ब्रेक शू, जिससे वो चू चू की आवाज़ और ब्रेक कम लगने की शिकायत आ जाती थी। जब से हमने 150 नंबर की रेगमाल यूज़ करना शुरू करा है, कंपलसरी कर दिया है सबको, जब से आ रही है रेगुलर, बीच में ख़त्म भी हो जाती है, हम वही मंगा कर देते हैं मैकेनिक को। मैकेनिक मना करता है, उसके बावजूद भी मेरे देख रेख में सारा काम जो होता है 150 नंबर की रेगमाल के साथ ही होता है। उससे आज हमारी कंप्लेंट्स 1% से भी कम हो गई है, और पिछले 2 ढाई 3 महीने से बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहा है।